इस पागल से भरी दुनिया में अगर कोई भी आवाज करता है तो उसको सीधा फांसी की सजा सुना देते हैं। लेकिन आज तो यहाँ चोरी हुई है। दरअसल ये लोग एक लेडीज को जकड़ लेते हैं, जिसके बाद इनको पता रहता है कि पुलिस वाले चाह कर भी गोली नहीं चलाएंगे, क्योंकि अगर उन्होंने गोली चलाई और यहाँ आवाज आई तो उनको फांसी की सजा भी हो सकती है। जिसके बाद ये चोर बहुत खामोशी से यहाँ से निकलने लगते हैं और सामने बैठे लोग इन्हें खामोशी से रास्ता देते हैं। जिसके बाद पुलिस वाले भी धक्के मारते मारते गाड़ी को आगे ले जाते हैं और कुछ ही पल में चोर के पास आ जाते हैं। अब ये पुलिस वाला परेशान होकर अपनी गन निकाल लेता है, जिसके बाद इसका साथी गोली को ले जाता है और चोर को मार देता है। इनके साथ आगे क्या होगा पार्ट 2 सब्सक्राइब।